Especially your own song, I was just telling Vishal that I think the credit goes to his Guruji as well. Yeah. The fact that you know, many singers can take shortcuts today and they don't put in the hard work, but your voice is very tayar. But nothing is finally tayar, as he said. You should take his blessing and keep rehearsing or keep doing rehearsals, as should all of us, including Vishal. Who is, it looks like a lot of fun, the video, and one of my friends and actors is in it, so that is also a matter of great pleasure. It's good to see these four boys, they have a very good, all of you did very well, it's very enjoyable, I'm sure you must have had fun shooting as well. So, it's good work, and all of us should always think that we're just beginning out and we have to do better the next time, including Rinku, who's like Ranendu, who's shot and edited a lot of things with me. So great to see everybody, and sorry I couldn't come earlier, but thanks. I'll take my leave now. All the best. Welcome the limelight and the very, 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 very special person here today who has just changed my evening. A huge round of applause for Imtiaz sir here. Woo-hoo. Sir, it's my birthday and my present couldn't have been better, sir. Thank you so very much. There are three reasons I have today. So first reason, I released one song called as Baate 2 weeks back. It reached 10 million views in just 9 days. So we have one cake of celebration, and then second is my birthday, and third, one of the biggest reasons is the Yarana song, which released today. In 10 hours we've reached million plus numbers, and many, many thanks to Vishal, who's here, who's my very dear friend, more like a brother, and he's the one who has, when I came to Bombay, so sabse pehla mera friend aur sabse pehla yaar jo mera bana hai wo Vishal hai. And Vishal has been telling me a lot of stories about his direction in life, and jiski sari inspiration hai Imtiaz sir. And now I have all of the people around me right now. This, they couldn't have been better. Thank you so much, sir. Sir, I would like to invite you to just participate in a cake cutting with me. Many, many congratulations, Anish. And now definitely we would like to have Anish and Imtiaz.
beautiful cake cutting ceremony and this lovely photograph. Bro, yeah, center, center. Now we are going to celebrate Anish's birthday, so I would request all the friends and family to please gather around for this lovely catering ceremony. Excuse me. Anish, yahan pe ek bar look do zara. Happy birthday! Happy birthday to you. Thank you so much, everyone, once again. I would just like to specially thank one more person today. The reason why I'm in Bombay and the reason why I came here, how my musical journey started, and the reason why we all have met today. He's nobody else but my Guruji, who has introduced music to me. My journey and my whole career commenced from there. I'd like to call Shri Sudhanshu Sharma ji on stage. Anish came to me 8 years back, 9 years, almost 10 years now. So, and I teach and I work in Delhi. I sing from Delhi All India Radio. So he came. मैंने कहा बहुत मेहनत चाहिए इसमें तुम कर पाओगे? Said ठीक है मैं करूँगा. मैंने कहा मेरे पास सुबह 3 बजे आ जाना. और ये आ गया. And that's where his journey began. जब भी कोई कुछ सीखता है या कुछ करता है मैं ये मानता हूँ कि दो गुरु काम करते हैं, एक जो कॉज कर रहा है कॉजर गुरु और एक एक्शन गुरु. ये दोनों काम करते हैं तो ही बात बनती है. मैंने सिर्फ कॉज किया है और इसने काम किया है, एक्शन किया है उस पर. सो एंड द एक्शन हैज टर्न्ड आउट ब्यूटीफुल एंड ब्रिलियंट एंड विथ ऑल योर सपोर्ट हियर ऑल ऑफ योर्स दिस बॉय हैज कम अप अ लॉन्ग वे. And we look forward that he goes higher, climbs higher, and reaches higher fame and name, and gana intact rakhna. Khub riyaz karte rehna. Main yahi kahunga. So guys, let's start with ek aur bahut achhi news main aap sabko dena chahta hu. Ki is gaane ka ek aur unplugged version main next month release kar raha hu. With the moments which you have not seen from the song. So we have second version of Yarana coming. So let's give you a little introduction about how that song is. Thank you.
जैसा आपने देखा है वीडियो में और आप देखेंगे उसमें हर एक पल में जो भी घटित हुआ है पूरे वीडियो में, छोटे छोटे पल हमने ऐसे बताए जो हम अपने दोस्तों के साथ में, बचपन के दोस्तों के साथ में और कॉलेज फ्रेंड्स के साथ, ये पूरी जो जर्नी है हम सारे फ्रेंड्स के साथ जब हम निभाते हैं तो ये सारे इंस्टांसेस कहीं ना कहीं हम अपनी रियल लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं। चाहे कोई फ्रेंड है जिसको हमने नाम से छेड़ दिया है या उसके हमने 10 नाम रख दिए हैं या फिर उससे लड़ाई हो गई हमारी या वो हमारे पैसे लेके भाग गए, तो वो सारे किस्से हमने कहीं ना कहीं जोड़ते हुए उस गाने की कहानी में दर्शाने की एक कोशिश की है, जिसको ऑलरेडी काफ़ी लोगों ने और आप सब ने इतना सराहा है ऑलरेडी, और मैं बहुत खुश हूँ कि आज आप सब लोगों के सामने इस पूरी जर्नी को डिस्कस कर पा रहा हूँ। और ये बहुत एक्सेप्शनल और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल मोमेंट रहा है मेरी लाइफ का। ये मेरी लाइफ का वो सॉन्ग है जो हमेशा मुझे याद रहेगा और ये मेरी लाइफ का हमेशा सबसे ज़्यादा स्पेशल सॉन्ग सिर्फ और सिर्फ ये रहेगा, और उसके पीछे जो कारण है वो ये मेरे फ्रेंड्स खड़े मेरे साथ में, एंड इन्हीं से ही कंप्लीट होता है याराना, इन्हीं से ही शुरू होता है मेरा याराना, और ये याराना हमेशा बना रहेगा। सच्चा दोस्त वो होता है जिसके साथ हम बूढ़ा होना चाहते हैं, अभी तो हम बहुत जवान हैं लेकिन जब बूढ़े मिलेंगे ना आपको तब भी हमारी जवानी दिखेगी आपको इन्हीं यारों के साथ में, दैट्स आवर याराना। बहुत ही स्पेशल डे पे, इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे पे ये गाना याराना इन्होंने लॉन्च किया है। सुबह मैंने सबसे पहले यही काम किया कि मेरे भाई का लॉन्च था इस सॉन्ग के साथ, डेब्यू था, तो मैंने ये सॉन्ग देखा, मुझे बहुत ही पसंद आया, मैंने अनीश को तुरंत ही कॉल किया और मैं बहुत ही खुश था कि इतना अच्छा सॉन्ग बना है, लोगों को पसंद आएगा डेफिनेटली, क्योंकि मैंने सुना मुझे समझ में आया और लोगों को भी पसंद आएगा। मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं है, बहुत सारी गुड विशेज है सभी लोगों के साथ, सभी एक्टर्स के साथ और इस सॉन्ग के साथ। सॉन्ग ने सुबह से अब तक आई थिंक 1 मिलियन के ऊपर क्रॉस कर लिया है और आई होप कि धीरे धीरे सभी लोगों के मोबाइल फ़ोन में ये गाना बजते रहे, सभी लोगों की गाड़ी में ये सॉन्ग बजते रहे और हम तो डेफिनेटली सुनने ही वाले हैं। और जितना मुझे पसंद आया, जितनी मेहनत की है, जितना ये सॉन्ग डिज़र्व करता है और जितना इन लोगों की डिज़ायर है इस सॉन्ग को लेकर, एक्सपेक्टेशन है, उससे बहुत ज़्यादा निखर के आए और लोगों को पसंद आए, तो यही मेरी गुड विशेस है सब लोगों के साथ। तो कंग्रेचुलेशंस ऑल ऑफ यू एंड वेरी वेरी आई मीन अमेजिंग वर्क, अमेजिंग वर्क। बहुत
देखिए कुछ दोस्त यहाँ पे भी मौजूद हैं, उनका नाम नहीं ले सकता मैं, उसी दोस्त को दर्शाते हुए ये वो दोस्त है हमारे म्यूजिक वीडियो में जो हमेशा पैसे लेके भागता नहीं है, पैसे निकालता जो नोट चलता भी नहीं है वो लेके घूमता है अभी तक भी, जो करेंसी बंद हो गई वो लेके घूमता है। अरे वही वाला दोस्त है जो सारी जैसे बिल आता है ना तो ये उठ के चलाता है, इसी का फोन तभी बचता है, वैसे कोई फोन नहीं करता इसे, हम भी कभी कभी बात नहीं करते हैं और जैसे रेस्टोरेंट में बिल आता है ना तो इसका फोन आ जाता है तो ये निकल लेता है, तो ये वही वाला दोस्त है। आपको हर के क्या लगता है कैसी क्वालिटी? बस वही है, एकदम गलत पहचाना। अब आपको मैं बताता हूं, एकदम गलत पहचाना। ग्यारह ना वहां चालू हो जाता है जब एक ग्रुप में ना एक दोस्त सबसे ज्यादा स्मार्ट और प्रोफेशनल और बहुत ही ज्यादा इनोसेंट दिखता है, जैसे आपने कहा ना बिल्कुल बहुत ज्यादा इनोसेंट है जो दिखता है ना यारों में, वैसे कभी कभी होता नहीं है, ये वही वाला यार है जो दिखता बहुत इनोसेंट है लेकिन बिल्कुल भी इनोसेंट नहीं है, नहीं लेकिन बहुत स्मार्ट है ये, वो एक ग्रुप का जो वो चामर होता है ना ये, हाँ, ये वो है, ये हमारा दिल्ली का कनॉट प्लेस है जो हमें जोड़ता है, कवर कर लिया कुछ दोस्त ऐसे मुझे कवर कर लेते हैं। हाँ याराना हर जगह का, सिर्फ एक जगह से फिक्सेटेड नहीं है, सब भाई बहन। हम लोग पीछे से करेंगे, एक अंतरे से लेता हूँ एक लाइन। सबने किया मुझको अनजाना, तेरे सिवा मुझे किसने है जाना, याराना तेरा मेरा टूटेगा कभी ना, साथ ये तेरा मेरा छूटेगा कभी ना, याराना तेरा मेरा टूटेगा कभी ना, साथ ये तेरा मेरा छूटेगा कभी ना। अगर आप, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर हम फ्रेंडशिप की और दोस्ती की बात करते हैं तो ना हमें कुछ गाने जो हमें याद आते हैं, यारा तेरी यारी, शोले फिल्म का ये दोस्ती और तेरे जैसे यार का, तो ये वाले जो सॉन्ग्स हैं ना, ये वाले सॉन्ग्स एवर लास्टिंग और एवरग्रीन है और इनके साथ हमने बहुत मेमोरीज बनाई अपने फ्रेंड्स के साथ में, चाहे किसी फ्रेंड का फेयरवेल हो, किसी फ्रेंड का बर्थडे हो या किसी फ्रेंड की वेडिंग भी हो, तो उस जर्नी को कंटिन्यू करते हुए, क्योंकि आज की डेट में मैं अपने फ्रेंड्स को जब भी कुछ डेडिकेट करना चाहता हूँ तो मैं उन्हीं गानों से अपना एक्सप्रेशन लव और अपना इवन जो हेट्रेड है वो भी उन्हीं गानों के थ्रू एक्सप्रेस करता हूँ, तो ये गाने को लिखने के पीछे एक और थॉट थी कि आई वॉन्ट टू गिव वन मोर पिलर, कि इस गाने के थ्रू आप अपनी पुरानी और बचपन की दोस्ती से लेकर नई दोस्ती जो अपनी दोस्तों की साथ अपनी दोस्ती की गहराई बढ़ाने के लिए अगर आप कुछ कन्वे करना चाहते हैं तो आपको बोलने की जरूरत नहीं, आप सिर्फ शेयर बटन को क्लिक करके अपना गाना भेज दो, आपका दोस्त समझ जाएगा कि आप क्या कहना चाहते हैं। क्या बात है, क्या थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच, लव यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। यार ये ना शुरू हुआ एक दिन अनीस का फ़ोन आया कि एंड अनीस और मैं ना बहुत टाइम से कोशिश कर रहे हैं कि कुछ गाना करते हैं, तो बहुत टाइम से हमारा पहला गाना दूसरा गाना किसी ना किसी गाने पे ऐसे डिस्कशन हुए, क्रिएटिव डिस्कशन हुए, चलो करते हैं, फिर कभी उसका टाइम नहीं मैच हुआ, कभी मेरा टाइम नहीं मैच हुआ, तो इस बार जब उसने कॉल किया तो वो बोला कि इस बार तो 100% याराना पे गाना बनाना है और इस टाइम पे हमें रिलीज़ करना है, तो अभी हम कर रहे हैं, मतलब देर आर नो क्वेश्चंस आस्क्ड, तो मैंने बोला ठीक है भाई अभी कर रहे हैं तो कर रहे हैं, तो देन दैट्स हाउ आई कोलैबोरेटेड एंड उसने मेरे को फिर सॉन्ग भेजा एंड सॉन्ग भेजने के बाद थैंक्स टू हिम दैट ही गेव मी फुल क्रिएटिव फ्रीडम कि आप जो कंसेप्चुलाइजेशन करोगे विल गो विद इट, सो आई सेड कि That's something that I would like really want to do because क्या है कि अगर एक concept है और एक गाना है, obviously गाना अगर मैं अपना भी नाम दे रहा हूँ, अनीश का भी नाम दे रहा हूँ, सब कुछ हो रहा है, so it's not that I would want to make a bad song at all. So you won't believe actually we had some 20 days to prep
20 डेज में आई थिंक फर्स्ट 3 डेज वी टुक टू कंसेप्चुलाइज इट एंड दे आर वेरी गुड फ्रेंड्स ऑफ माइन विच इज हामिल एंड रितेश सो मी हामिल एंड रितेश जैम्ड ओवर द सॉन्ग वी डिसाइडेड अ कंसेप्ट वी प्रेजेंटेड इट टू अनीश कि बस ये गाने में यही होगा सो ही सेड एंड ही लव द कॉन्सेप्ट लाइक विदाउट इवन सेकेंड थॉट ही सेड लाइक येस लेट्स डू इट बट चक्कर ये था कि यार बारिश वारिश होने का प्लान था बिकॉज जब हम शूट कर रहे थे तो हमारा पूरा गाना बारिश में इनकॉर्पोरेट करके शूट किया है तो बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा है और हर चीज़ का जो सवाल है ना वो जवाब आपको हर एक एक उस गाने के पल में मिल जाएगा कि हमने कैसे वो लोकेशन पे गए कैसे उस कॉन्सेप्ट को लिखा आउटफिट से लेकर के रियलिस्टिकली उस सारी चीज़ों को दिखाना सो वेरी मच थैंक्स टू हिम माई डायरेक्टर अगेन जो मेरे डायरेक्टर हैं उनके साथ भी मेरा याराना है ये मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं इनका नाम विशाल मुंद्रा है फिर से और ये मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं तो याराना की कहानी एक यार के साथ ही शुरू हुई है फिर से तो जब शुरुआत ही वहीं से हुई है और आज जब आपके पास पहुंच गया हूं तो हमारा याराना यहां से आज कंटिन्यू हो जाएगा और शुरू होगा याराना के पीछे ना थॉट भी ये था कि हमें यूजुअली आप जब भी कोई कंसेप्ट लिखते हो ना तो आप चाहते हो कि कुछ यूनिक लिखो कुछ नया लिखो बट वी डिसाइडेड कि नहीं ये यूनिक नहीं हो सकता ये वो कंसेप्ट होगा जो हर किसी की लाइफ में हुआ है हर कोई इसे रिलेट कर सके सो अगर आप देखोगे तो गाने में आपको हर लाइक वो ऐसा गाना जेनेरिक थीम रखी है इमोशंस है गाने में तो इमोशन पकड़ के हम गाने को कंसेप्चुलाइज किया और एग्जीक्यूट किया हमने एक बार एग्जीक्यूशन में घुस गए तो फिर हमने सोचा नहीं कि बारिश होगी क्या होगा क्या नहीं होगा मतलब देन वी वर टोटली इंटू इट एंड थैंक्स टू ऑल माई एक्टर्स ऑल माई क्रू ऑल माई HODs they have like really supported us in every way right. to get the best out of it yes main aaj ab aapko ek bahut achhi khabar dena chahunga ki yarana kyunki aaj release hue kuch ghante bhi nahi aur mujhe itna sara pyar mil raha hai itne sare views itna sara pyar mil raha hai aur mujhe itna mera saubhagya ki aap sab logon ke samne aaj गाने को नहीं सिर्फ प्रेजेंट कर पा रहा हूँ मैं सबके सामने आज ये गाने को सेलिब्रेट कर पा रहा हूँ क्योंकि आज मेरा बर्थडे भी है इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे भी है तो मैं आज एक और गिफ्ट देना चाहता हूँ आप सबको कि इसी गाने का एक रिप्राइज्ड अनप्लग्ड वर्जन मैं नेक्स्ट मंथ फिर से रिलीज़ कर रहा हूँ जो बिल्कुल ही नए चेहरे और बिल्कुल ही एक नए अंदाज में पेश होगा इसी कहानी और इसी गाने की जो बाकी के हमारे कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट और कुछ ऐसी हिडन स्टोरीज है जो अभी तक आप तक पहुँची नहीं है और उस सेकंड वर्जन और उस रिप्राइज वर्जन के थ्रू हम आपको वो सारी की सारी कहानी और वो सारे पल फिर से दर्शाएंगे और बहुत अच्छे और बहुत ही नए अंदाज में आपके आगे प्रेजेंट करेंगे सो याराना पार्ट टू इज कमिंग वेरी सून फैंटास्टिक यस थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू